नमस्कार दोस्तों, मोनू रिपोर्टिंग में आप दर्शकों का स्वागत, अभिनंदन, वंदन है। उत्तर प्रदेश में तेजी से बढ़ रहे अपराध के खिलाफ मोनू रिपोर्टिंग की मुहिम है जारी। फिलहाल जो इस समय चल रहा है नगर निकाय चुनाव का माहौल, आइए गाजीपुर का क्या मिजाज है और गाजीपुर की जनता किस पे अपना प्रेम और श्रेय बनाती है, ग्राउंड रिपोर्टिंग के माध्यम से हम आपको अवगत करवाते हैं पल पल की खबर। बने रहे हमारे खबरों में। गाजीपुर से मोनू रिपोर्टिंग की एक रिपोर्ट।